हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू आवर चैनल शिल्पी कुकिंग एंड लाइफस्टाइल। तो आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए सर्दी के लिए एक स्पेशल काढ़े की रेसिपी। अगर आप इसे 3-4 बार अगर पी ले दिन भर में तो बहुत ही जल्दी ठीक हो जाती है। जो सर्दी या फिर गले में जो खिचखिच होती है या फिर कुछ भी थूक घोटने या कोई खाना खाने में गले में यहाँ पे प्रॉब्लम होती है, तो इस काढ़े से ये सारी प्रॉब्लम बिल्कुल दूर हो जाएगी। और ये एकदम अपनाया हुआ नुस्खा है, तो आप बिना सोचे इस रेसिपी को फॉलो करें। अगर आपको सर्दी जुकाम खांसी कुछ भी हुआ है तो बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है। तो चलिए देखते हैं, इसे बनाना बहुत ही आसान है। काढ़ा बनाने के लिए हमें चाहिए ये सारी सामग्री। तो यहाँ पर मैंने लिया है अदरक और इसे ग्रेट कर लिया है। यहाँ पर तुलसी का पत्ते, अजवाइन, 2 लौंग और 4-5 काली मिर्च और थोड़ा सा नमक। तो अब हम बनाना शुरू करते हैं। बहुत ही आसान है ये रेसिपी। तो सबसे पहले हम इसके ऊपर एक सॉसपैन रखेंगे और इसमें मैं डाल रही हूँ 1 गिलास से थोड़ा सा कम पानी। तो जब तक एक तरफ पानी गर्म हो रहा है तब तक मैं इसमें लौंग और काली मिर्च डाल करके अच्छी तरह से कूट लूंगी। तो पानी अच्छी तरह से खौल रहा है तो इसमें मैं एक एक करके सारी चीजें डाल दूंगी और अभी मैं इसे अच्छी तरह से खौलने दूंगी। जब पानी थोड़ा सा कम हो जाएगा, यानी 20% पानी कम हो जाए, उसके बाद हमारा काढ़ा बन जाएगा। तो अभी मैं इसे अच्छी तरह से खौलने दूंगी ताकि जो सारी चीजें मैंने डाली है उसका अच्छे से अर्क आ जाए काढ़े में। तो अभी आप देख सकते हैं खौलते खौलते काढ़े का जो कलर है वो चेंज होना शुरू हो गया है। तो अभी आप देख सकते हैं कि ये जलते जलते बहुत कम बचा है। तो अभी मैं गैस का फ्लेम बंद कर दूंगी। तो अभी मैंने यहाँ पे कप लिया है और इसमें हम चाय छन्नी की मदद से छान लेंगे। तो बस हमारा काढ़ा जो है वो बनकर के तैयार हो गया है, आप देख सकते हैं। हमें इसे गरम गरम चाय की तरह पी लेना है। आप इसे बच्चों को भी दे सकते हैं, थोड़ा सा हल्का गुनगुना हो जाए तभी भी आप दे सकते हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। अगर आप इसे दिन में 2 से 3 बार ले लेंगे तो पूरी तरह से जुकाम, सर्दी, बुखार, ये सारी चीज़ों से आपको राहत मिल जाएगी। तो बस अब सर्दी से परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही आपको कोल्ड सा फील हो, आप इस काढ़े को इजीली बना करके पी करके अपनी सर्दी, खांसी, जुकाम सबको दूर कर सकते हैं। तो मुझे तो बहुत रिलीफ देता है ये काढ़े की रेसिपी एंड आई होप कि आपको भी ये अच्छा लगे। और साथ ही इसे पीना भी बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं, क्योंकि बहुत ज़्यादा कड़वा नहीं लगता है ये स्वाद में। तो आप इसे आराम से पी सकते हैं और बच्चों को भी पिला सकते हैं। तो आई होप कि आपको ये पसंद आई हो मेरी वीडियो। और भी इसी तरह अच्छी वीडियो देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन भी जरूर प्रेस करें, जिससे आपको सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। और साथ ही साथ लाइक, कमेंट, शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।